बोलिए परम पूज्य महाराज की जय। तुम्हारी चित चोर सांवरी मोहनी मूर्ति देखने की यहाँ पर हमने महाराज जी की जीवन यात्रा छोड़ी थी, यहीं पर शुरू कर रहे हैं। इसको घर घर तक पहुँचाने के लिए, पूरे विश्व में पहुँचाने के लिए इसको सब्सक्राइब लाइक जरूर करें। प्रयत्न करने पर भी एक क्षण को बाहर नहीं निकलती। छिन छिन तुम्हारी परम सुंदर शबीली छवि छोड़ती ही नहीं। सात शबीले इन नैनों के नैनन अविराम। बस प्यारे, अब तो तुम्हारे प्यारे प्यारे कृष्ण नाम की सुरीली तान हर समय गूंजती रहे। मुरली मनोहर प्रीति रीति रस भोर कर दिया जीवन तेरे अर्पण। तुम ही गति हो, तुम ही पति हो, ये लो तेरा तन मन। ये बसी चित चोर सांवरी मोहनी मूर्त तेरी रहे नाचती। नैनन आगे छवि छबीली छन छन कृष्ण नाम की रहे गूंजती। ये सुरीली तान सखे हो तुम ही मेरे प्राण। सगरी कुल मर्यादा वेद मर्यादा छोड़ छाड़ कर तुम्हारी चाह भरी चेरी हो गई हूँ। मन हर माधव गुरुजनों अपने सगे संबंधियों और लोक लाज की कुछ भी परवाह किए बगैर आ गई हूँ तुम्हारे द्वार। मेरे देवता तुम्हारे रूप अमृत की प्यासी चाँद की टकटकी लगाए बैठी है। तुम्हारी ही ओर सवा की घन असहनिया वियोग दुख से पल पल पीड़ित हो रही हूँ प्राणदान। कुछ भी हो अब तो व्रत ले लिया है, केवल प्रेम का ही नेम ले लिया है। तुम्हारे प्यार का ही परम देव तुम्हारे ही रूप की अब तो उपासका हो गई हूँ। ब्रजभूषण प्राणों पर तुम्हारा ही अधिकार है। प्यारे तुम ही प्राण हो, प्राण प्यारे इसको संभालो। अपने सुंदर सुंदर मालाओं से विभूषित और से लगा लो सरकार। कंठमाल के एक पुष्प में लगा लो त्रिभुवनपति। मैं तो तुम्हारी मोल ली हुई दासी हूँ, मेरे बोले वाले खरीदार। ये निगोड़ा संसार कुछ भी कहता रहे, मैं इसकी कुछ भी परवाह नहीं करूँगी। पगली कहे, दीवानी कहे, उल्टा कहे, जो मन में आए कहता रहे, परंतु मेरे सांचे साथी, मेरे सांचे जुगल के मीत, ये ग्वालिन तो अब तेरे हाथ ही बिक चुकी है। मेरे प्यारे चंदा से राजा मैं तुम्हारी चकोर सी रानी हूँ। पाप पुण्य में नहीं जानती क्या होते हैं, क्या इनके फल होते हैं। केवल इतना जानती हूँ कि सब तुम्हारी ही अर्पण हूँ। मेरी जो भी संपत्ति है वह है सरकार के चरण। मेरे प्राणों से तेरा ही मधुगान करता हुआ हर गीत निकले मेरे अमर मीत। कुछ भी कहे जे जगत निगोड़ा, पगली या मस्तानी, सांचे साथी मीत ग्वालनी, तेरे ही हाथ बिकानी। तुम मेरे चंदा से राजा मैं चिकोरी सी रानी। पाप पुण्य है चरण रावरे, जानू लाभ नहानी। मेरा गीत गीत जनकारे, तेरा ही गुणगान। सखे तुम हो, सखे तुम ही मेरे प्राण। मेरे परम सखा मन में तुम्हारी याद और अधरों पर तुम्हारा आवाहन, नैनों में प्रतीक्षा और कंठ में सदा तुम्हारा ही गान रहेगा। क्या कहूँ मैं सब प्रकार मन वाणी और शरीर में तुम्हारी ही हूँ सर्वेश, और तुम ही मेरे सर्वस्व हो प्राण धन। मेरी सब इंद्रियों के पति, मन के मीत, वाणी के देवता, मेरे चित्त के चोर, मेरे स्वामी, मेरे सखा, मेरे सब कुछ तुम ही हो। मेरे प्राण धार, मेरे जीवन के हर क्षण क्षण की मधुर साथी, मेरे श्वासों में विहार करने वाले बिहारी तुम ही हो। सर्वव्यापी राधा के लाडले प्रीतम गोपीजन, मन रंजन परम स्नेही, मन मोहन मेरे साजन, मेरे मालिक तुम ही हो।
मेरे हृदय की हर धड़कन तुम्हारा स्वागत करती है। मेरे प्राण सखे, मेरे सखे, मेरे परम आदरणीय पाहुने, मैं सब प्रकार से तेरी हूँ। तुम ही बस सब कुछ मेरे। गोपति मन वीणा के स्वामी चित चोर सखा, ये तो मेरे जीवन के पल पल के साथी। हर श्वास मैं तेरा फेरा हो परम स्नेही। राधावर मनमोहन मालिक मेरे, करुणेश हरि की धड़कन के तुम बने रहो मेहमान। सखे हो तुम ही मेरे प्राण। भाव रोग निर्वारणार्थ औषधि केवल हरि नाम संकीर्तन ही है। बोलिए बांके बिहारी लाल की जय। आगे आगे स्वामी महाराज जी के उद्गार सुनिए। मोहन बाण मोहन की मुरली, कान की मुरली ऐसी बजी, मन मेरो हरियो शुद्धि न रही प्राण की। प्राण की कौन गुमान करे, अनुमान विचार कियो सुरतान की। तान की भवन को भूली हिये में, जिये में अति सोच रहे वृषभानु की। भानु की भवन को भूली फिरे, जब ते परी कान में बांसुरी कान की। आज फिर वही अमृत निर्जर बहने लगा, वही मनमोहनी तान सहसा रंग महल में सुनाई पड़ी। सखी क्या करूं, मेरे मन बस में नहीं रहा और प्राणों पर बन आई। मैं समझ रही थी कहीं देवलोक से ये सब आनंद गण बरस रहा है, परंतु नहीं नहीं, ये तो प्यारे की बही मोहन मनमोहनी मधुर तान बरबस मुझे खींचे लिए जा रही है। घर बार की शुद्धि नहीं रही, मालूम नहीं कहाँ जाना है मुझे। केवल इतना भान अवश्य है कि मैं उस मुरली की मधुर तान को ही अपना मार्ग बनाए जा रही हूँ। सखियों के बरबस रोक कर पूछने पर उत्तर दिया भानु दुलारी ने, लाडली जी क्या कहूँ, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। एक प्रभात गई थी इस आशा में उपवन में, हो सकता है आज प्यारे इस अभाग्नि के घर ही पधारे। थोड़े पुष्प बीन लाऊं और सुंदर सुंदर हार पहनाने के लिए। हुआ क्या, सहसा वही मोहन नाद बजा और मुझे ऐसा प्रतीत हुआ जैसे मेरा कुछ चोरी हो गया। मैं घबरा गई। आंचल से बिने हुए पुष्प क्या बिखेरे, मानो मेरी समस्त आशाएं बिखर गई। मैं एक ठूंठ की भांति खड़ी रह गई। मेरे नैन व्याकुल हो गए उन्हें देखने के लिए और बांवरी की भांति बन बन डोलने लगी। मुझे कभी हंसी आ जाती थी, मेरे कलेजे में एक टीस सी उठी और धीरज टूट गया। अरे वीर बता क्या करूं, मुरलिया बाजी प्यार भरी, हर कर ले गई हो, हर कर ले गई चित्त को चैन। मुरलिया बाजी प्यार भरी, बीन रही थी उपवन में मैं सुंदर मुखरित कलियां। आशा थी इस माला बनकर प्रीतम को रिझाऊं। छूटा शोर झिझक गई, सहसा बिखर गई आशाएं। ठाडी ठूठ बिकल बय नैना, खोई खोई सी जाऊं। मैं तो बांवरी बांवरी डोलूं, हंसूं गिरूं ना मुख से बोलूं। मेरे उठी कलेजे पीर, बिसर गई धीर धरों का धीर। मुरलिया बाजी प्यार भरी, गोकुल गांव नहीं नहीं, समस्त ब्रज गली गली मुखरित हो गई थी। उस दिन कुंज कुंज में ऋतुराज नाच रहा था। सभी ब्रज बालें ऐसे उड़ी जा रही थी मानो कोई प्रबल छुपी हुई उमंग कहीं किसी से मिलने के लिए उन्हें खींच कर ले जा रही हो। हाँ, क्या इस भेद का किसी को पता था कि किस जन्म का पुण्य आज इन्हें प्यारे से मिलने के लिए ले जा रहा है। जैसे पूनम के दिन पूर्ण चंद्र की छवि निहारने, सिंधु की अताल तरंगे अपने आप को निशावर करने, नभ को चूमने के लिए उठ जाती हैं। हाँ हाँ, यही पूनम है। आज भी प्रेम समुद्र में ज्वार भाटा आ गया है।
कोई अभागिनी ही होगी जो इस पूर्ण चंद्र से मिलने के लिए ना दौड़ पड़ी हो। किसी को अपने आप का पता है क्या, मैं कहाँ जा रही हूँ? मस्तिष्क पर रखे हुए हाथ मानो यही सूचित कर रहे थे कि कहाँ है प्यारे। नहीं नहीं, ये बात नहीं है। मस्तिष्क के हाथ ये बता रहे थे कि कितने सुंदर अंक लिख लिए हैं विधाता ने हमारे, जो हम अपने मनहर प्यारे सलोने प्रेमा धाम सुंदर श्याम के पास जा रहे हैं। यही मोहनी बांसुरी ही तो थी लाडली उस दिन परमनु पर से मुखरित गोकुल गांव की गलियां छुपी उमंग तरंग हिये में उड़ी उड़ी सी जाए। कौन जन्म की खिली रेख जे भेद कौन पहचाने। उमड़ा प्रेम सिंधु लखी चंदा लहराती अबलाएं सब चली अपन पो भूली विधि लिखे अंक पर फूली। सांवरा मनहर प्यारा श्याम प्रेम को धाम ठगी ब्रज भाम मुरलिया बाजी प्यार भरी। प्यारे नित्य प्रति कलेऊ करके कामरी ओढ़े सींग और बांसुरी संग में लिए सुंदर मोर मुकुट धारण किए हुए जब चले जाया करते थे वृंदावन में गैया चराने, तो उनकी प्रतीक्षा में कैसी दशा होती थी हमारी सखी। हम विचारती थी कि कब गोधूली बेला हो, अंशुमाली अस्ताचल की गुफा से में विश्राम करने जाएं। पवन देव शीतल मंद सुगंधित रूप धारण कर प्यारे का स्वागत करने को प्रस्तुत हो, और कोई नील ज्योति गौओं और ग्वालों के बीचों बीच एक अपूर्व मादकता बरसती हुई मस्ती में आ रही। उनकी इसी प्रतीक्षा में अपने अपने घरों के सिंह द्वारों पर ब्रज बालाएं बाट निहार बार बार वन की ओर दृष्टिपात करती। ज्यों ही प्यारे की बांसुरी बजती बस उनकी चेतना लुप्त हो जाती, परंतु चेतना शून्य होने पर भी वो उस मुरली माधुरी का रसास्वादन अवश्य करती रहती। जैसे किसी काले विषधर से डसे हुए प्राणी की हालत होती है, झूमा करती। फिर धीरे धीरे जब उन रमणियों की बाट प्यारे को और समीप ले आती, तो वही उनकी सलोनी आंखें रूप माधुरी का पान करने के लिए अपलक हो जाती। उस समय उस चितचोर की तिरछी चितवन से कोई भी नहीं बच सकती थी। क्यों न लाडली जी, क्या इसमें असत्य का लेश है कहीं? ये मोहन मंत्र प्यारे की बांसुरी का ही तो खेल है। गोधूली पावन बेला, ये अवसान दिवस की थकी पवन गो ग्वाल मध्या कोई नील ज्योति एक मादकता सी बिखराती। ब्रज बालों के झुंड झुंड मग में प्रतीक्षित सुध खोए चैतन्य शून्य पर सुनती थी सब अही उसे जिया लहराती। रुक जात सलोनी आंखें रस रूप माधुरी चाके लखी समय शिरोमणि चोर हरि की ओर लिया चित चोर मुरलिया बाजी प्यार भरी। क्या कहूँ सखी, जब प्यारे अलबेले चाल से गजराज की चाल को भी मात करते शान से चलते हैं। किसी ने भूल से कहीं उनकी ओर देख लिया, बस उसका चित रत्न उसी क्षण अपना नहीं रहा, सस्ता ही बिन मोल बिक गया उसके हाथ। रूप रस माधुरी बरसाते हुए जब प्यारे मार्ग में कहीं मिल जाएं, तो बस बनवारी श्याम सुंदर प्यारे मुस्कान भरी चितवन से एक बार निहार कर ही चित को चुराए बगैर नहीं मानते। क्या चाल शान अलबेली है, गजराज रहे मस्ते मस्ते, जिन देखा उनके चित रतन अनमोल बिके सस्ते सस्ते। रस रूप माधुरी बरसत है वह जात चले रस्ते रस्ते, वह श्याम सुंदर बनवारी ने चित छीन लिया हंसते हंसते। लाडली जी एक नई सखी ब्रज में आई थी।
ना उस दिन कहीं प्यारे की बांसुरी बज गई। गोप बाला उसे सुनने लगी ध्यान से। मैंने कहा, अरे बाले क्या सुन रही है, घर को चली जा, मत सुन इसे। कहीं बजाने वाले को देख लिया तो नैनों के बाणों से बिंद जाओगी। विष भरा हुआ है इन तान में, रोम रोम में फैल जाएगा। कहीं इन तानों में भूल गई तो शुद्धि नहीं रहेगी घर द्वार की, सभी सियानप हवा हो जाएगी। माँ बाप, सास ससुर, जेठानी और पति देव की दिखाई हुई कुल कान की रक्षा करनी हो तो दोनों कानों में उंगलियां देकर चली जाओ घर की ओर। सुनती हो कहाँ भाग जाओ घर की, बिद जाओगी नैन के बानन में। ये वंशी निवाज बरी विष सुन, बगरावती है विष प्राणन में। सब ही शुद्धि भूली हो भोरी भटू बिहरो, जब मीठी सी तानन में। कुल कान जो अपनी राख चाहो, देहो उंगरी दो कानन में। हमें तो बड़ा मान था आली की हमारे मन को खींचने में कौन समर्थ हो सकता है, परंतु उस दिन तो हमारा मान पूर्ण रूप से टूट गया। जमुना जी ने जल भरने को हमारी प्यारी लाडली सजीव स्वर्ण प्रतिमा सुषमा से सजी रूप में पगी बानु नंदिनी के संग स्वर्ण की गगरिया लिए अलमस्त चाल से हो गई थी। अभी हम जमुना जी में अपनी सुंदर मटकियों को भोर ही रही थी कि सहसा प्यारे की बांसुरी बजी। नैन मनोहर बाण हिये में लगते ही हमारे हाथों से गगरिया छूटकर जमुना में बह चली और हमें बरबस मोहनी तान अपनी ओर खींच कर ले चली। अब हमारी दृष्टि उधर ही घूम गई जिधर से प्यारे बांसुरी की प्यारी तान हमें बुला रही थी। हम अपने आप को संभालने में समर्थ न हो सकी। प्यारे की बांसुरी ही जीत गई। मधुबन में प्यारे कान की बांसुरी ने मान तोड़कर हमारे प्राणों को खींच ही लिया सकी। स्वर्ण गगरिया धरे शीश पर चली, सखियन संग एक अलबेली गोरी। श्यामा सुषमा सजी रूप में पगी, मटकिया लगी बरन जलधारा। एक बजी रसीली तान लगी, जिए बाण ताक रही। इत उत सगरी बाला बही छूट, गगर फिर गई नजर। चली दौड़ उधर जित तीर्थ नंद को लाला। कोई आपस में नहीं बोले, मन अनमनी प्राण लिए डोले। एरी मधुबन ठाडो कान, खींच लिए प्राण टूट गया मान। मुरलिया बाजी प्यार भरी। अब इंतजार करते करते अब महाराज जी के सजनी सुंदर श्याम न आए। ये महाराज जी के हृदय के अधिकार हैं। कह गए थे परसों आ जाएंगे, परंतु न जाने कितनी परसों बीत गई। बाट निहारते निहारते सकी ये परसों कितनी लंबी होती है। तुझे कुछ अनुमान है इसका? ये बैरन कब आएगी? यहाँ तो नेह की नाव भंवर में फंस चुकी है और ऊपर से आंखें और भी जल बरसा रही हैं। बार बार बाट निहार निहार कभी अटारी के ऊपर कभी बाहर जाती हूँ। तरस गई हैं आंखें प्यारे के दर्शनों को। क्या करूँ सखी, मेरे पंख होते तो कभी की उड़ कर उससे मिल जाती। परसों हरि आवन कह गए, कब आवेगी बैरन वह परसों। इस नेह की नाव को दाव लगी, उत मेह कहे बरसों। मैं तो बार ही बार अटारी के द्वार निहार निहार पिया तरसों। चित चाहत उड़ जावत को पर उड़ियो न जाए। बिन परसों सजनी सुंदर श्याम न आए। सावन तो गया ही, लो बसंत भी आया। ऋतुराज ने चारों ओर सरसों की पीली पीली खेतियां लहरा दी। मंद सुगंधित मद भरी समीर बहने लगी, उसका स्पर्श सुखदाई
प्रतीत होने लगा है सखी। प्यारे नंद किशोर जब से घर सो गए हैं, एक भी पाती तक नहीं आई। परसों कहकर छलिया ने बरसों ही बिता दिए। सखी आयो बसंत ऋतु अन को कांत चहूँ, दिश फूल रही सरसों, वह शीतल मंद सुगंध समीर, 57 हार गयो सरसों। सखी सुंदर सांवरो नंद किशोर कहे, हरिचंद गयो घरसों। परसों के बिताए दिए बरसों, तरसों कब पाए पिया परसों, सजनी सुंदर शाम न आए। कुछ समझ में नहीं आ रहा, बरसों की परसों बन गई या परसों के बरसों हो गए। सखी अब तो धीरज भी टूट चला। बन गई री बरसों की परसों, सुंदर शाम न आए, धीरज टूटा जाए, सजनी सुंदर शाम न आए। जमुना किनारे चली गई मैंने देखा आज कदम की शैया पर कितना निखार था। मेरा जिया धड़कने लगा और ऐसे मानो कहीं भूले से प्यारे श्याम सुंदर ही आज इधर ना आ जाएं। ये शैला नटखट गोपी जन मनरंजन अलबेला कहीं आ जाए तो और क्या चाहिए मुझे। कितने दिनों से प्यारे इन नैनों की प्यास जन्म भर के लिए बुझा लूं। वह मुझे छेड़े या न छेड़े, मैं अवश्य ही छेड़कर अपने हृदय कमल पर विराजमान कर ही लूं इसे बरबस। परंतु क्या कहूँ सखी, इसी प्रतीक्षा में बाट जोहते जोहते सांझ हो गई, पर वह नहीं आया। मन चोर यही बस नहीं सकी। चंद्र देव भी अपना कार्य करके चलने लगे, परंतु वह कृष्ण चंद्र नहीं आए। पेड़न की शीतल शैया लखी क्यों हिया, धड़क गया मोरा, कहीं भूले भटके आ जाएं वह शैल सांवरा शोरा। नैनों की प्यास बुझा लूं, इस दिल में उसे बिठा लूं, बिन छेड़े उसे दिला लूं। पर तकते तकते सांझ गई, चंदा भी उठा जाए, सजनी सुंदर श्याम न आए। कलिंदी तीर छोड़कर ये चकोरी अपने चंदा की खोज में मधुबन की ओर चली। पत्ता पत्ता छान मारा, परंतु वह छलिया न जाने किस कुंजन में छुप गया। नील गगन से उतरकर क्या उसे मिला देगी सखी। उस सांवरी सूरत ने मेरा मन मोह लिया आली। अब ना तो घर ही अच्छा लगता है और ना ही ये शरीर ही। क्या करूं, गांव से दूर मधुबन की कुंजों में आई, बहुत खोजा, बहुत भटकी, परंतु कहीं वह नंद का छलिया नहीं मिला। अब कहाँ जाऊंगी सखी, यदि कहीं भी जाती हूँ कुल कांड समाप्त होती है। ब्रज के सब लोग लुगाई मुझे नाम धरेंगे तो नाम तो होगा ही। ऐसा कर मुझ पर उपकार कर, तू ही प्यारे को मिलाने का कष्ट कर। ऐसा उपाय कर जो इस सांवरी सलोनी मूर्ति का दर्शन पा सकूं। सांवरी मूर्ति मोह लियो मन देव, सुहात सुहात ना गांवरी। गांवरी कहंदो ना कुंजन में हरि आए, मिले कित ढूंढूं जावरी। जावरी तो कुल कान मिटे, सब लोग लुगाई धरे मिल नावरी। नावरी तू अपनी कर ले मोहे, आन मिलाए दे मुरली सांवरी। यदि तू इसे प्यारे से मिला दे तो मेरे मन का समस्त ताप शांत हो जाए। नटखट की बांसुरी की सुरीली रसीली तान सुनकर अपने प्राण निशावर कर दूं। तुम्हारे इस मिलन करवाने पर आली और मेरे प्राण बच जाएं। कब से ढूंढे मस्त चकोरी मधुबन सारा हेरा, नील गगन से उतर के छुप गया इसमें चंदा मेरा। कोई इससे मुझे मिला दे, मन का संताप मिटा दे, वही मीठी तान सुना दे। सजनी सुंदर श्याम न आए, मैं प्राण वार दूं वापेरी, जो मेरे प्राण बचाए। सजनी सुंदर श्याम न आए।
ज्यों ही कभी जमुना के किनारे वृक्षों की घनी घनी छाया में सावन के श्रृंगार से सुसज्जित ब्रज भूमि में प्यारे मोहन की मुरली की मधुर ध्वनि याद आ जाती है, जो धक से हो जाता है और पूर्व की समस्त लीलाएं सपना सा प्रतीत होने लगती हैं। जब कभी घर से निकल जाती हूँ, तंग आकर जी बहलाने के बहाने चली जाती हूँ कलिंदी तट पर, अपनी मन मौज में उमंग भरकर कुछ उलट पुलट प्रलाप सा करने लगती हूँ। कभी शीघ्रता से चल पड़ती हूँ, कभी रुक जाती हूँ, कभी हंसाते दौड़ते लगती हूँ। नदी के समान वेग से ही मन रूपी नैया को चलाती हूँ तो सहसा उस बांके पिया की याद आकर सब रस बुला देती है। कभी सिर पर दधी की मटकिया धरे अलहड़ चाल से मदमाती सहेलियों के साथ झुंड के झुंड मिलकर वृक्षों की आड़ में मदमाते गीतों की बौछार से आती तो उस समय वह छलिया मन की सब लीलाओं को समाप्त कर देता है और एक हुक सी निकल कर रह जाती है और हमारी खींची खींची तनी तनी चोलियां मन महसूस कर रह जाती हैं। हाँ प्यारे, तुम अभी तक नहीं पधारे, कितने सावन आए परंतु वैसा सावन फिर लौट कर नहीं आया जिसमें कहीं सरिता चाव से उछलती हुई अपने प्रीतम को मिलने के लिए बेरोक टोक मस्ती के साथ वनों पर्वतों को फांदती हुई इठला इठला कर चलती थी और कहीं आकाश पर काले काले नीले घन आकर छा जाते और रिम झिम करती पावन जल की धारा बह निकलती, मानो सारे संसार की प्यास आज ही उसे समाप्त करनी। और सखियां भी इसी दिन इसी सावन में रंग रंग के वस्त्र का श्रृंगार करके जमुना किनारे कुंजों में पड़े हुए अंगनित झूलों पर पींगे चढ़ाते तीजों का आनंद लेती थी। पींग चढ़ाते समय किसी का दुपट्टा उड़ जाता था और किसी का नूपुर गिर जाता था तो प्यारे कन्हैया उसी क्षण दुपट्टा और नूपुर उठाकर लाने में देर नहीं करते थे। और कभी गगरिया भरने थोड़ी जमुना जी में झुकी कि पांव रपट गया, न जाने कहाँ से नटखट सहसा ही आ जाते और गोपी को गिरने से पहले ही संभाल लेते। और कभी तो अपने आप ही जमुना में धक्का लगा देते। बेचारी गोपी कहती, अच्छा गोपाल, मुझे स्नान ही कराना था। कभी प्यारे नटनागर गिरिराज के सुंदर वन में छुपकर भुवन मोहनी बांसुरी की तान छेड़ते प्यारी को बुलाने के लिए। और कभी प्यारी भानु दुलारी ऐसे दौड़ पड़ती मिलने को जैसे व्याकुल चपला नीले घन में छुपने को दौड़ा करती है। और प्रिया प्रीतम मिलने पर भेद ही नहीं लगता था कि प्यारे में प्यारी समा रही है जहाँ प्यारी में प्यारे। और कभी कभी लाडली जी नंदगांव की ओर चल देती सखियों का दूध लेकर और कभी नंदलाल ग्वालों की टोली के साथ भानुपुरा की कुंजों में विहार करने पहुंच जाते। दर्शनों की लालसा लिए क्या कहूँ सखी, इस गौरी और सांवरी जोड़ी की अद्भुत रसपूर्ण महाआनंद धायनी अनुपम लीलाओं ने तो लाखों क्या अगणित दिलों पर अधिकार करके दीवाना बना दिया इसको। उस दिन बेचारा मधुसूदन सरस्वती ऐसे ही प्रलाप कर रहा था। अद्वैत पथकों द्वारा सम्मानित मुझको किसी गोपी ने हर्षपूर्वक अपना दास बना दिया है भी ऐसे ही जिसकी ओर एक गौरी सांवरी जोरी की आंखें ढह जाएं, भला वह कहीं बच सकता है। उनके हाथों से एक और पूर्णिमा का चंदा और दूसरी ओर उनकी मस्त चकोरी। इत कारो साजन रसिया रे उत रूप रसीली गौरी,
इत नंद गांव का छोरा रे उत बरसाने की छोरी, इत नटखट चतुर कन्हैया रे उत मधुर शांत रस गौरी, इत श्यामल मन घन श्याम पिया उत नाचत भरी चकोरी, इत ऋतुराज की नील कमल उत रस की लंपट भमरी, इत स्वाति घन की छम छम उत पिया पिया की होरी, इत रसिया राजा मधुबन का उत भोली गोपी किशोरी, इत रूप प्रेम रत नारे नैन उत लाज भरी कोरों की मैन, लाखों ही दीवाने कर दिए इस अनुपम माधुरी जोड़ी ने। सखी ये सब प्यारे के वृंदावन में होते समय की पावन थी। अब भी कितनी नदियां दिन रात बह रही हैं, परंतु एक भी काम की नहीं आ रही थी। आली अब की बरसात भी प्यारे की बाट निहारते निहारते बीत चली, किंतु अभी तक नहीं पधारे। प्राण प्यारे सजनी सुंदर श्याम न आए, कहीं नदी उछलती चली।